हमारे पास एक गाड़ी आई हुई है 5 सीरीज़ BMW। तो उसमें कस्टमर का कंसर्न है कि मतलब उसमें आवाज़ है, ठीक है। तो इन्होंने ये वाली गाड़ी है जो, तो इसमें आवाज़ है लेफ्ट साइड में, प्लेन रोड पे ही है। तो किसी दूसरे गैराज पे दिखाए थे, ये जनरल चेकअप मरवाए थे। तो उन्होंने माउंटिंग वगैरह, फ्रंट सस्पेंशन, अपर आर्म, लोअर आर्म, लिंग रॉड और माउंटिंग भी बता दी, ठीक है। तो अपन चेक करेंगे इसको क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं है, किसमें आवाज़ है, कौन सा इसका आर्म की गोली ख़राब होती है। वैसे तो नॉर्मल पे ही आवाज़ है। तो मैं पहले स्टार्ट करता हूँ, माउंटिंग इसकी चेक करता हूँ। पहले गाड़ी कर लिया स्टार्ट। तो इसमें ऐसा कोई वाइब्रेशन नहीं है। अगर हम इंजन की माउंटिंग ख़राब होती है तो स्टीयरिंग पे वाइब्रेशन आ जाता है। डी पे डालते हैं, कोई वाइब्रेशन नहीं है, ठीक है। और रिवर्स में भी कोई वाइब्रेशन नहीं है। तो माउंटिंग का कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। बाकी जो आवाज़ आ रही है ना, उसको अभी हम चेक करेंगे कौन सा इसका आर्म ख़राब है। तो पहले मैं इसको थोड़ा खोल के लेता हूँ, चिमटे वगैरह खोल के लेता हूँ, चेक करता हूँ। ऐसे तो प्रॉब्लम पता नहीं चलेगा, तो उसको पूरा मेरे को खोलना ही पड़ेगा। सारे जितने भी चिमटे जो है ना, अपर आर्म, लोअर आर्म और लिंक रॉड वगैरह, ये सब खोल के ही मैं चेक कर पाऊँगा, ठीक है। तो मैं इसको पहले खोल के लेता हूँ। और वैसे भी मैं बता देता हूँ इसका एस्टीमेट कितने का बना दिया। सामने वाले वर्कशॉप वाले ने इसका बना दिया, लाख से ऊपर का एस्टीमेट बना दिया। माउंटिंग और उसके तुम्हारा शॉकर का भी किट वगैरह, ये क्या क्या बताया था उसने, माउंटिंग सारा चीज़ें बनाई थी। एस्टीमेट बना के उसने लाख से ऊपर का एस्टीमेट बना दिया, ठीक है। तो अपन खोलते हैं, देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। जो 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 चिमटा ख़राब होगा ना, जो आर्म ख़राब होगा, हम उसी को ही चेंज करेंगे। अदरवाइज़ कोई ऐसा कोई पार्ट चेंज नहीं करेंगे। तो पहले मैं इसको खोल के लेता हूँ, आपको दिखाता हूँ प्रॉब्लम कहाँ है। जैसे कि मैं सारा खोल के ले लिया, देख सकते हैं ये गोली वगैरह ना ओके है, बिल्कुल सारा कुछ मैं चेक किया। शॉकर भी ठीक है, अपर लोअर आर्म भी ठीक है, दोनों लिंक रॉड भी ओके है। देख सकते हैं, भी खोल लिया मैं। ठीक है, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। बाकी प्रॉब्लम जो है ना, उस स्टीयरिंग में मेरे को डाउट हो रहा है। तो मैं ऐसे करके चेक कर रहा हूँ, तो इसमें काफ़ी मेरे को प्ले लग रही है। इसमें शायद नोटिस हो जाए आपको भी। इसमें नोट नहीं हो रहा, लेकिन मेरे हाथ में प्ले लग रहा है, ठीक है। तो बाकी इसको एक बार देखते हैं रिप्लेस करके, प्रॉब्लम सॉल्व होती है कि नहीं। तो गाड़ी की ले लिया मैं ट्रायल, ठीक है। तो गाड़ी हो गई है ओके बिल्कुल। तो इसमें जो प्रॉब्लम था ना, वो स्टीयरिंग में प्रॉब्लम था। तो स्टीयरिंग में इसी का ही डाला हूँ, जो इसको ना एक एडजस्ट करने के लिए आता है इसमें ऑप्शन स्टीयरिंग में। तो उसको मैं एडजस्ट किया, फिर मैं उसको फिट करा के टेस्ट ड्राइव लिया। तो इसकी प्रॉब्लम जो थी ना, वो सॉल्व हो गई। कोई आवाज़ नहीं है, कोई कुछ नहीं है, ठीक है। तो कस्टमर का जो काम था ना, वो एज हम लोग फ्री में हो गया, ठीक है। 1.5 लाख का एस्टीमेट कम से कम बनाया था उसका। जैसे कि इंजन माउंटिंग हो गया, गियर बॉक्स माउंटिंग हो गया, सस्पेंसन हो गया, पूरा शॉकर हो गया उसमें, ठीक है। और भी चीज़ें इसमें बताई थी, बफर किट होगी, शॉकर की किट होगी, ठीक है। तो ये काफ़ी सारा उसका, तो प्रॉब्लम स्टीयरिंग में थी। अगर सब कुछ अगर जेट चेंज भी कर देते तो ये कस्टमर का सारा नुकसान था, क्योंकि प्रॉब्लम जो थी ना, वो स्टीयरिंग में थी, ठीक है। उसका पिनियन में प्ले आ गई थी, इसकी वजह से वो आवाज़ कर रहा था। तो इसको ऑप्शन भी होता है स्टीयरिंग में, तो मैंने उसको टाइट किया, और टाइट करने के बाद प्रॉब्लम सॉल्व हो गई, ठीक है। तो
यही थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन थी। तो ये बात ये है मैकेनिक लोगों के लिए, वर्कशॉप वालों के लिए, इतना ऐसे एस्टीमेट ना बनाएं, ठीक है, किसी भी कस्टमर का। पहले गाड़ी को चेक करें क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं है, ठीक है। माउंटिंग चेंज करने के लिए बोल दिया, माउंटिंग एकदम ओके है, कोई वाइब्रेशन कोई कुछ नहीं है, ठीक है। बाकी आवाज़ का रह गया चलने में, तो सस्पेंशन में शॉकर होते हैं और अपर आर्म होते हैं, लोअर आर्म होते हैं, बैलेंस रॉड, जंपिंग रॉड बुश होते हैं, ठीक है। कई सारी चीज़ें होती हैं, तो ये पहले चेक करना चाहिए, उसके बाद में अप्रूवल देना चाहिए, ठीक है। तो अपनों ने डायग्नोस किया, प्रॉब्लम मैंने भी देखा, सस्पेंशन में कोई प्रॉब्लम नहीं था, तो अपने स्टीयरिंग खोले, स्टीयरिंग में देखा तो उसमें प्रॉब्लम था, ठीक है। उसको हम टाइट किए और प्रॉब्लम सॉल्व हो गई, ठीक है। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।